पूछो। नहीं, मुझे सिर्फ एक ही सवाल पूछना है। क्यों? डर गई? जेठालाल की सबसे बड़ी कमजोरी क्या है? उनका परिवार और गोकुलधाम सोसाइटी। और फाफड़ा, जलेबी और गाठिया? हाँ मंगाइए, खा लेंगे। मेहता साहब, क्या आप जेठालाल के मित्र हैं? नहीं। परम मित्र हूं मैं जेठालाल का। ओह, हाँ तो परम मित्र जी। आपका नहीं, जेठालाल का।